अज उन्हां 26 लाख तो वध लोकां जिहड़ी आवाज़ है वह गवर्नर तक पहुँचाउण दे लई है जो ये मुलाकात करन लई वक्त गुजार रहा है। सो श्री अकाल तख्त साहब विखे श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रधान अंतरिम मैंबर होर अहुदेदार जिहड़े ने पहुँच चुके ने, नाल जिहड़ी ने दस्तखानियां कापियां भी ने जिहड़ी कि बड़ी वड्डी गिणती विच लोकां ने इस दस्तखत मुहिम विच शमूलियत की। कुछ समय कारण इस विच समा ना मिलण कारण थोड़ी देर जरूर हो गई, पर उन्हां लोकां दी आवाज़ नूं अज पहुँचाया जाएगा सरकार तक। श्री अकाल तख्त साहिब के सन्मुख इस वक्त सारे अधिकारी बैठे हुए ने। कुछ समय में अरदास होगी, अरदास उपरंत वक्त रवाना होगा। जे असी मोर्चे की गल करिए किसी भी तरह की बेइंसाफी खिलाफ आवाज़ उठाने की गल करिए, सिख बड़े लंबे समय तो इस तरह ही जथियां के रूप में वक् वक् संघर्ष जिहड़े ने वो लड़ते रहे हैं। तो असं आस करते हैं कि ये जिहड़ी मुलाकात है जां वफद तक दा मिलना है, राजपाल तक गल पहुँचाउणी है, बंदी सिंघां की रिहाई लई यतन करने ने, इन्हां दे भी सार्थक नतीजे जरूर निकलण। जदों असीं हमला मारांगे एकमुट होकर तुरंगे, जिवें कि आप जिन जा होएगा जिस वक्त भाई बलवंत सिंह राजोआणा की फांसी की सज़ा जिहड़ी सी वह फांसी डाल दी गई सी, उदों भी सिखां दी एकजुटता सी जिसका असर भी बकायदा होया सी। सो कई बार यह हो जाता है कि असी अपने वक् वक् वकरेवियां कारण अपनी किसी धड़ेबंदी कारण एकजुट नहीं हो पाते, पर जे असी रल के हमला मारांगे तो कुछ भी असंभव नहीं है। साडा हक बनता है, उन्हां सिंघां दा हक बनता है जिन्हां ने अपनी सजावां पूरियां कर लईयां ने कि वह बाहर आण के अपने परिवारों में बैठन।
ਇਹ ਕੋਈ ਗੈਰ ਸੰਵਿਧਾਨਕ ਮੰਗ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਿੱਖਾਂ ਵੱਲੋਂ ਉਠਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੇ ਦਾਇਰੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਇੱਕ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਰਿਹਾਅ ਕਰ ਦਿਓ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰ ਲਈਆਂ ਨੇ। ਵਾਰ ਵਾਰ ਇਹ ਗੱਲ ਦੁਹਰਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਵਾਰ ਵਾਰ ਸਟੇਜਾਂ ਤੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੰਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜੂ ਨਹੀਂ ਸਰਕਦੀ। ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਅਣਗੌਲਿਆ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਡਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਤੋਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਸੰਵਿਧਾਨਕ ਮੰਗ ਨੂੰ ਠੁਕਰਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਸਦੇ ਨਤੀਜੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੇ, ਫਿਰ ਹੋਰ ਰੂਪ ਧਾਰਨ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਵੱਖ ਵੱਖ ਲਹਿਰਾਂ ਉੱਠ ਜਾਂਦੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਬੀਤੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਦੇਖਿਆ ਹੈ। ਫਿਰ ਅਜਿਹੀਆਂ ਲਹਿਰਾਂ ਜਦੋਂ ਉੱਠਣ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਬਾਉਣਾ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਸਿਰਦਰਦੀ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਜੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਮਨ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਫਿਰ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਨਿਯਮਾਂ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਵੀ ਕਾਨੂੰਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਕਾਨੂੰਨ ਨੂੰ ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਗੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸਰਕਾਰਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਕਾਨੂੰਨ ਲਾਗੂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਸਰਕਾਰਾਂ 'ਤੇ ਵੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਹੈ। ਜਿਸ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦੇ ਦਾਇਰੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਜੇਕਰ ਸਿੱਖ ਕੋਈ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣਿਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਉਸ 'ਤੇ ਅਮਲ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਸੋ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਦੇ ਲਈ ਵੱਖ ਵੱਖ ਯਤਨਾਂ ਤਹਿਤ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼, ਅਤੇ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਫਲ ਹੋਵੇ ਇਸ ਦੀ ਆਸ ਹਰ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਵੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਵੀ ਧੜਾ ਹੈ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਵੀ ਬੰਦੇ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਹਰ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਚਿੰਤਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹਰ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਉਸ ਸੁਹਿਰਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਉਸ ਜਥੇਬੰਦੀ ਵੱਲ ਦੇਖਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਅੱਜ ਵੀ ਭਾਵੇਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਵਸੇਵਾ ਹੈ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਪ ਜੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਨਾਂ ਤੱਕ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸੁਹਿਰਦ ਹੋ ਕੇ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋਣਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਉਹ ਸਿੰਘ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਹੋਂਦ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਸਾਡੀ ਅਣਖ ਦੀ ਖਾਤਰ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਦਾਅ 'ਤੇ ਲਾਏ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਕੀਤੇ ਬਿਨਾਂ ਸਾਡੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੇ ਲਈ, ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਅਤੇ ਬੜੇ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਨੇ, ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਤਸੀਹੇ ਭੁਗਤ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸੁਹਿਰਤਾ ਦਿਖਾਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਬਹੁਤ ਮਸਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੌਮੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਮਸਲਾ ਵਿਚਾਰਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਵੀ ਮਸਲਾ ਉਠਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਉਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕਜੁੱਟਤਾ ਹੋਣੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਜੇ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਯਤਨ ਕਰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਦਿਨ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਜਦੋਂ ਬੰਦੀ ਸਿੰਘ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਣ ਕੇ ਬੈਠਣਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਵਾਰ ਵਾਰ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕੋਈ ਮੰਗ ਜਿਹੜੀ ਗੈਰ ਸੰਵਿਧਾਨਕ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਰਿਹਾਅ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਸਜ਼ਾ ਪੂਰੀ ਕਰ ਲਈ ਹੈ, ਜਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਤਹਿਤ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਵੀ ਅਜਿਹਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਉਹ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਨੇ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਸੱਤਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬਦਲਦੀ ਹੈ, ਸੱਤਾ ਚੇਂਜ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਪੁਰਾਣੇ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੀ ਵੀ ਪੜਚੋਲ ਕਰ ਲੈਣੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਕਿ ਆਖਿਰ ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਹਥਿਆਰ ਚੁੱਕਣੇ ਪਏ ਸੀ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਉਸ ਸਥਿਤੀ ਨੂੰ ਬੜੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰਦੇ ਹਾਂ, ਪੜਚੋਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੜੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਤੱਤ ਉਹ ਪੇਸ਼ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਫਿਰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਿ ਸਿੰਘਾਂ ਵੱਲੋਂ ਚੁੱਕੇ ਗਏ ਹਥਿਆਰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਲਤ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਹਾਲਾਤ ਬਣੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ 'ਤੇ ਹੋਏ ਹਮਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਸੀ ਜਿਸ ਨੇ ਸਿੱਖ ਮਾਨਸਿਕਤਾ ਨੂੰ ਝੰਝੋੜ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ, ਪਿੰਡਾਂ ਤੋਂ ਵਹੀਰਾਂ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜਥੇਬੰਦਕ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸਿੱਖ ਸੰਘਰਸ਼ ਵਿੱਚ ਕੁੱਦ ਪਏ। ਇਸ ਵਕਤ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਜਥੇਦਾਰ ਜਨਰਲ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਹ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।
ਜਸਵਤ ਰੇਵਤੀ ਕਮੇਟੀ ਵਿੱਚ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀ, ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ, ਜਥੇਦਾਰ, ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਅਤੇ ਹੋਰ ਅਧਿਕਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋਏ ਨੇ। संगति रूप में श्री लाल तख्त साहब के सरमुख होकर बैठे हुए हैं। कुछ ही समय में अरदास उपरंत इतों वक्त की रवानगी होगी। अकाल मूरत अकाल मूरत अकाल मूरत अजूनी सह भंग गुर प्रसाद एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सह भंग गुर प्रसाद एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भाओ निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सह भंग गुर प्रसाद वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह। तुद आ गए अरदास हमारी मेरा वाहिगुरु। बोलो जी वाहिगुरु। एक ओंकार वाहिगुरु जी की फतेह। श्री भगवती जी सहाय वार। श्री भगवती जी की पातशाही दसवें प्रथम भगवती समरका। गुरु नानक लई त्याय फिर अंगद गुर ते अमरदास रामदास होए सहाय। अर्जन हर गोबिंद नो सिमराओ श्री हर राय। श्री हर कृष्ण ते आई है जस डठै सब दुख जाए। तेग बहादुर सिमरया कर नौ निध्या बताए। सब थाई होए सहाय दसवें पातशाह श्री गुरु गोबिंद सिंह साहिब जी। सब थाई होए सहाय दसां पातशाहियां दी जोत श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दे पाठ। दीदार दा ध्यान धर के बोलो जी वाहिगुरु। पंजां प्यारियां चौहां साहिबजादियां चालियां मुक्तिया हठियां जपियां तपियां जिन्ना नाम जपिया वंड छकिया। देख चलाई तेग वाही देख के अनडिठ कीता। तिन्हां प्यारिया सचियारिया दी कमाई दा ध्यान धर के खालसा जी बोलो जी वाहिगुरु। जिन्हां सिंघां सिंघणियां ने धर्म है सीस दिते बंद बंद कटाए खोपरियां लुहाइया। चरखड़ियां ते चढ़े आरिया नाल चराए गए गुरद्वारिया दी सेवा लई कुर्बानियां कीतियां। धर्म नहीं हारे सिखे केसां सुवासां नाल निभाए।
तिना दे कमाई दा ध्यान धर के खालसा जी बोलो जी वाहिगुरु। पंजा तख्तां सरबत गुरुद्वारियां दा ध्यान धर के बोलो जी वाहिगुरु। प्रथा में सरबत खालसा जी की अरदास है जी, सरबत खालसा जी को वाहिगुरु वाहिगुरु वाहिगुरु। चेते आवे चेता मन का सदका सर्ब सुख होवे, जहां जहां खालसा जी साहेब तहां तहां रचिया रियायत, देग तेग फतेह बिरद की पैज पंथ के देता, श्री साहिब जी सहाय खालसे जी के बोल बाले बोलो जी वाहिगुरु। सिखा नू सिखी दान केस दान रहत दान, बबेक दान विसाहा दान भरोसा दान, दाना सरदान नाम दान, श्री अमृतसार साहिब जी दे दर्शन इशनान, चौंकियां झंडे बुंगे जुगो जुग अटल धर्म का जयकार बोलो जी वाहिगुरु। सिखां दा मन नीवा मत उच्ची मत पत दा रखा आप वाहिगुरु, हे अकाल पुरख अपने पंथ दे सदा सहाय दा तार जियो, श्री ननकाणा साहिब ते होर गुरुद्वारियां गुरुधामां दे दिना तो पंथ नू विछोड़िया गया है, खुले दर्शन दीदार अते सेवा संभाल दा दान, खालसा जी नू बख्शो हे नमाणियां दे मान, नेताणियां दे तान नियोटियां दी ओट, धन धन श्री गुरु रामदास साहिब जीओ, धन धन मीरी पीरी दे मालक साहिब श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी महाराज, राजान राजपानान पान देवान देव उपमा महान, ऐसे दीन दयाल सतगुरु तखत चवर तखत चवर छत्र दे मालक, धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहिब जीओ महाराज आप जी दे हजूर, समूह संगत वालों अरदास बेनती जोदड़ी है, गरीब निवाज पातशाह जी आप जी दे प्यारे जो धर्म युद्ध मोर्चे अंदर, पातशाह जी पिछले लंबे समय तो जेला अंदर बंदी सिंह पातशाह जी उन्हां दी रिहाई वास्ते, गरीब निवाज पातशाह जी ओ सिख पंथ दियां भावनावां दी नुमाइंदगी करदगी होई श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी तथा समूह खालसा पंथ वल्लों गरीब निवाज पातशाह जी 26 लाख परफार्मा सिख संगतां वल्लों भरिया गया, जो अज गरीब निवाज सतगुरु जी गवर्नर पंजाब नूं देण वास्ते समूह संगत मीरी पीरी दे मालक धन धन साहिब श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी महाराज बंदी छोड़ दाते सतगुर बंदी छोड़ है जीवन मुक्त करे ओडीना, पैसे दीन दयाल सतगुरु धन धन साहिब श्री गुरु हरगोबिंद साहिब जी महाराज आप जी दे पावन पवित्र तख्त हाजिर हो करके श्री अकाल तख्त साहिब विखे पातशाह जी समुचा ही खालसा पंथ हाजिर हो के आप जी तो आग्या लै रहे हन। गरीब निवाज पातशाह आप जी कृपा करो दया करो मेहरामत करो, जो लमेरे समय तो जेलां विच बंद ने गुरसिख इन्हां दी रिहाई वास्ते भाई साहब भाई बलवंत सिंह जी राजवाणा तथा समूह ही बंदी सिंघां दी रिहाई वास्ते गरीब निवाज पातशाह समुचा खालसा पंथ आप जी दे चरणां विच दोदड़ी कर रहा है, आप कृपा करो दया करो विच करता पुरख खलोआ वाल नविंगा होआ वालियां रहमतां बख्शा करके बंदी सिंघां दी रिहाई कराओ गरीब निवाज पातशाह जी, अते गवर्नर नूं जो परफार्मे अज देण वास्ते पंथ दी नुमाइंदा जथेबंदी पातशाह जी आप जी दे चरणां विच हाजिर होई है तिन्हां नूं वाग्या बख्शिश करो जान लई, गरीब निवाज पातशाह चढ़दी कला बख्शिश करनी
हर दीवान हर मैदान फतेह बख्शिश करनी जिन्हां जिन्हां गुरमुखा प्रेमियां वालों अज दे दिन ते पातशाह जी हो आप जी दे चरणा विच हाजरियां भरियां जा रही ने सरबत दियां हाजरियां भेटावां सेवावां दर ते प्रवान करनियां अपने दरों घरों सिखी सिख भरोसा नाम दान बख्शना मैं तान दीवान तू है मेरे स्वामी मैं तुद आगे अरदास होर थाऊ नाही जिस पै करूं बेनंते मेरा दुख सुख तुझ ही पास पातशाह जी साडा दुख सुख आप जी दे पास है आप कृपा करो दया करो रहमत करो समूह बंदी सिंघां दी रिहाई करा के पातशाह जी उन्हां दे परिवारां विच खुशियां खेड़े प्रदान करो चढ़दी कला बख्शिश करो आप जी दे हजूर मूल मंत्र गुर मंत्र दे पाठ जी की अरदास होइयां भुलां चुकां दी माफी बख्शो सुख होवे नाम चेते आवे नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे सरबत दा भला वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह दोहरा आग्या भैया काल की तभी चलायो सब सिखन को हुक्म है गुरु ग्रंथ जी माने हो जो प्रभु को मिल बोचा है आज करेगा खालसा सवार होए सब मिलेंगे बोले सोनिहाल वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਰੱਖੋ ਮਲਕੀ ਸੋਹਣਾ सरदार प्रताप सिंह जी सत्तर साहब और फिर उपर कौमी थक रख के जा रहे ਸਭ
श्री अकाल तख्त साहिब तो अरदास करने उपरंत हम चंडीगढ़ में यह वक्त रवाना होगा। सो श्री दरबार साहब की परिक्रमा के विचों दे हुंदे हुए सिरां दे उत्ते जिहड़े तुसीं देख रहे हो ये दस्तखत ने जिहड़े आम सिखां ने कीते ने। श्री दरबार साहब दे विखे भी काउंटर लगे हुए सी, वख वख पिंडां दे विच भी जो श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के मैंबरां वल्लों प्रबंध किए गए सी, ये फार्म भेजे गए सी जिस ते लिखिया सी कि मैं जिहड़ा सुहिरदा दिखांदा हाँ घट्टो घट्ट उन्हां सिंघां नूं रिहा किया जाए जिन्होंने अपनी सजावं पूरियां कर लईआं ने। नाल अपने पिंड का नाम लिखिया सी, अपना नाम लिखे मोबाइल नंबर लिख के थले दस्तखत किए सी। ये फार्म पहला भी समा एक बार लिया गया सी पर रद्द कर दी गई सी मुलाकात। सो अज 16 नवंबर में एक बार फिर मुलाकात का समा मिलिया है राज्यपाल के नाल, जिस विच ये फार्म जड़े ने वो दिते जाएंगे ते नाल दी नाल वफद वालों मीटिंग करके गलबात करके मसला भी उठाया जाएगा बंदी सिंह की रिहाई का। जो बंदी सिंह तकरीबन पिछले 30-30 साल तो जेलों के बंद ने उलंघना हो रही है, जो कि सब तो बड़ा लोकतंत्र भारत देश है उसके मनुखी अधिकारों की खास करके सिखां के मनुखी अधिकारों की उलंघना जी बहुत वड्डे पद्धर से हो रही है। और जो पिछले समय संगत ने अपन भावनावान लिखती रूप में प्रगट कीतिया ने कि 26 लाख के प्रोफार्मे जो संगत ने साइन करके दिते हुए ने कि 30-30 साल तो बंद जेलों में बंदी सिंह ने उन्हों की रिहाई होनी चाहिए है। और गवर्नर पंजाब ने समा दिता है कि जो 26 लाख प्रोफार्मे ने वो गवर्नर के पास भेजे जाए। और पिछले लंबे समय तो भाई बलवंत सिंह जी राजोवाणा जो कि तकरीबन 17 साल तो फांसी की चक्की में बंद है, 8x8 फुट की वो चक्की है। और पिछले 11 साल तो उन्होंने फैसले की जी पटीशन है वह भी केंद्र सरकार के कोल पेंडिंग पई हुई है, वह फैसला ना किया जाना जबकि राजीव गांधी के कातल छुट चुके हैं, बिलकिस बानो के परिवार की हत्या करने वाले छुट चुके हैं, पर यह बंदी सिंह जिन्होंने अपने हकों की प्राप्ति वास्ते धर्म युद्ध करद हो जो जेलों के गए हैं उन्होंने बंद खलासी ना करना यह भारत सरकार के मत्थे लोकतंत्र के उत्ते बहुत वड्डा एक कलंक है। और अज गवर्नर पंजाब ने श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी को शाम का समा दिता है और मानयोग प्रधान साहब अहुदेदार साहबान अज एक वफद लैके 26 लाख प्रोफार्मे लैके गवर्नर पंजाब को सौंपने वास्ते जा रहे हैं। और गुरु हरगोबिंद साहब महाराज चरणों के पंथी छोड़दाते चरणों में अरदास की गई है कि सतगुरु जी उन्हां महान योधियां दी बंदी संगत की कृपा करके बंद खलासी करवाओ ताकि वह पंथ में विचर के परिवार में रह के अपने जड़ा बचा हुआ जीवन है वह सुख शांति नाल चढ़ते कला के नाल बतीत कर सकन। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतह। प्रधान साहब की कहना चाहोगे मुहिम चालू की गई सी बंदी संगत दी आखिरकार समा दिता गया जी राजपाल। वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतह। बड़े लंबे अरसे तो साढ़े बहुत सारे जिहड़े जुझारू वीर आ जेलों के बैठे आ जिन्हों की सज़ा भी लगभग एक नहीं दो दो गुणा हो चुकी आ, जे 20 साल कटने होंगे 33-33, 34-34 साल हो गए आ। उन्हां सारयां दी समुच्चयां दी रिहाई लई ते भाई बलवंत सिंह जी राजोवाणा जिन्हां दी इन्हां ने डैथ सेंटेंस नूं लाइफ इंप्रिजनमेंट विच करन दा नोटिफिकेशन भी किया जा चुका। सतगुरु गुरु नानक देव पातशाह जी दे 550वें प्रकाश उत्सव के उत्ते प्राइम मिनिस्टर साहब ऑनरेबल होम मिनिस्टर साहब उन्होंने ये ऐलान भी किया सी ते एक साड़ी पटीशन भी सुप्रीम कोर्ट के श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी की क्योंकि असी मारसी पटीशन प्रेजिडेंट को पाई सी
सुप्रीम कोर्ट के डिस्पोज ऑफ भी हो चुकी आ। तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म किया कि सरकार अपने तौर पर ये फैसला ले लवे, तो हूँ साल उन्होंने भी हो चला वो तो कोई फैसला नहीं लिया जा रहा। भाई बलवंत सिंह राजोवाणा उन्होंने दो चिट्ठियां भी श्री अकाल तख्त साहब को लिखिया, असं पहला भी यतन करते रहे हैं तो हूँ भी यतना च हाँ कि उन्होंने जिहड़ी डैथ सेंटेंस आ लाइफ इंप्रिजनमेंट जो सरकार ने वायदा किया तुरंत डिस्पोज ऑफ करे। होर भी बहुत सारे मुद्दे आ जिहड़े श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी नाल संबंधित वो गवर्नर साहब ना असं बैठ के डिस्कस करने हैं। सो अज असी ये पैन ड्राइव के सारे पा लए आ संबोलिक तौर पर परफॉर्मे जिहड़े आ उन्होंने किड़े किड़े गुरद्वारा साहबान चो किन्ने किन्ने लख भरिया गया उन्होंने पैन ड्राइव जी उन्होंने सपोर्ट कर देंगे। सो मैं सिख पंथ को भी बेनती करदा सब तो बड़ी सिख को अरदास होंगी आ गुरद्वारों के जिन्हें भी चाहे पिंड चाहे शहर के गुरु चरणा च अरदास भी करिए कि आप घर बैठे हाँ। राजोवाणा साहब 17 साल तो 8x8 की कोठली के बैठे जी फांसी चक्या होंदिया तो उन्होंने वालों भी ये आदेश जारी उन्होंने अपने श्री अकाल तख्त साहब न चिट्ठी लिख के भेजी सी। सो असं पहला भी यतन कर रहे तो हूँ भी असं समुचे तौर पर उन्होंने यतना लिए यतनशील हाँ। सो अच्छ गवर्नर साहब न बैठ के जाके सारिया विचार करेंगे। देश के गृहमंत्री तो भी समा लिया जाऊगा असी डेपूटेशन अपना जोड़ा साडा सकत्र आ इतों क्योंकि उन्होंने सकत्र गल चलती रही पर टाइम अल्टीमेटली मिलता नहीं हूँ असं जाती तौर पर इतों अपने भेजा वो सकत्र उत्थे जाके उन्होंने नाल सकत्र गल करके टाइम लैन गए तो उन्होंने भी असं यह जाके जिन्हें 26 लाख सिग्नेचर आ ये भी उन्होंने भी जाके ध्यान दे सपुरद उन्होंने भी करांगे ताकि ये समुचे तौर पर कौमी मुद्दा आ सिख पंथ का ये कौमी मुद्दा जोड़ा छेती तो छेती जोड़ा हल किया जा सके। होर भी फॉर्म भेजे गए कुछ एक साडा तकरीबन सारे जोड़े परफॉर्मे आ वो 26 लाख के 26 लाख अंब साहब गुरद्वारे मोहाली साढ़े उत्थे हो पे असी भेज दते सी रात ही तो क्योंकि गड्डिया फिर ट्रक हौली चलता है वो सारे 26 के 26 उत्थे पहुँच गए सारे सारे। हुण आसां भी तां की है जी? देखो आस नाल ही बंदा जींदा क्योंकि डेमोक्रेसी आ श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी सिख पंथ की नुमाइंदा जथेबंदी आ ते अपने फर्जा लिए हमेशा ही तत्पर रही आ हूँ भी तत्पर आ क्योंकि जेडे मौके से साडे सरकारां आ इह नहीं हुण सोचना आ कि आपां किसी का बाहर का दरवाजा खड़काना नहीं इस मुल्क का दरवाजा खड़काना राष्ट्रपति साहब का उन्होंने मैनू चेता 12 के जो इन सज़ा जी आनू अपना कम्यूट करने लाइफ इंप्रिजनमेंट लिए मरसी पटीशन पाई सी वो भी पेंडिंग आना पेंडिंग होने के बावजूद ये सरकार का भी फर्ज बनता कि सिखा ना इन्ना बितकरा ना करे कि दो गुणा सज़ा हो कट चुके तो फिर भी आप हाले फिर अवेसले होकर बैठे जी। देश का सब तो दुनिया सब तो लोकतंत्र आखिर दुनिया में सुरैया की दे रहा है इस मानसिकता। देखो ये तो हूँ इन्होंने देखना क्योंकि जे सिखा की गल कर लवा इस भारतवर्ष की आजादी लिए जिन्हें भी अज तक टिल टूड़े भी तुम देखते हैं बहुत सारिया जड़िया वो लाशा बार्डर तो आदियाँ तो जे सिख अपनी वफादारी निभाते तो इस लोग जोड़े शासक है इस धरती के इस अपने भारत वर्ष उन्होंने भी निभानी चाहिए। बिल्कुल जी।